अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हेलो व्यूअर्स, आई मोहम्मद अब्दुल हबीब वेलकम यू ऑल टू एम्स ट्यूटोरियल फॉर अकाउंट्स। इन दिस वीडियो आई विल बी एक्सप्लेनिंग द चैप्टर एडमिशन ऑफ ए पार्टनर अंडर यूनिट 4 चैप्टर 5 फॉर इंटरमीडिएट सेकंड ईयर स्टूडेंट्स फॉर तेलंगाना स्टेट बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एजुकेशन। लेट अस डिस्कस प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स। क्वेश्चन नंबर 3, पेज नंबर 240। नरेश एंड रमेश आर पार्टनर्स शेयरिंग प्रॉफिट्स एंड लॉसेस इन रेशियो ऑफ 2:1। तो कौन कौन है यहाँ पे पार्टनर्स? नरेश और रमेश, वो लोगों के प्रॉफिट शेयरिंग रेशियोज क्या है? 2:1, 2+1 इट बिकम्स 3। सो जो भी पैसे बांटना है उसके तीन हिस्से होंगे, जिसमें नरेश के दो हिस्से है और रमेश का एक हिस्सा है, 2:1 रेस्पेक्टिवली। देयर बैलेंस शीट एज ऑन 31 मार्च 2019 वॉज एज अंडर। उन लोगों की बैलेंस शीट यहाँ पे दी हुई है। लाइबिलिटीज अमाउंट रुपीज, असेट्स अमाउंट रुपीज। सम लाइबिलिटीज आर गिवन एज क्रेडिटार्स 15,000, बिल्स पेबल 20,000, जनरल रिजर्व 21,000, कैपिटल्स नरेश कैपिटल 60,000, रमेश कैपिटल 30,000 and the total of liability side of balance sheet is 1,46,000. Next, some assets are given as cash at bank 6,000, bills receivable 10,000, debtors 21,000 minus provision 1,000, so the value of debtors has become 20,000, stock 30,000, investment 35,000, machinery 45,000, and the total on asset side of the balance sheet is also 1,46,000. Provided with some additional information, on 1st April 2019, Suresh was admitted into partnership for 1/6 share in profits of the business. The terms of admission are, तो 1st April 2019 के दिन नरेश और रमेश क्या कर रहे? सुरेश को as a new partner business में admit कर रहे for 1/6 share in future profits of the business, and the terms of the agreement admission are, admission के लिए शर्त क्या रख रहे ये लोग? सुरेश should bring ₹30,000 as his capital. तो नया बंदा अपने साथ जो कैपिटल ला रहा वो कितना ला रहा? 30,000. स्टॉक टू बी डेप्रिशिएटेड बाई 5%, तो यहाँ पे जो स्टॉक की वैल्यू है 30,000, इसमें से 5% कम करना है। मशीनरी टू बी वैल्यूड एट 50,000, ऊपर जो मशीनरी की वैल्यू 45,000 है उसको 50,000 करना है, मतलब 5,000 बढ़ाना है। प्रोवाइड फॉर बैड डेट्स एट 8% ऑन डेटार्स, तो यहाँ पे जो डेटार्स की वैल्यू 21,000 है उस पर 8% कैलकुलेट करना है, जिसमें से आप ऑलरेडी 1,000 प्रोविजन निकाले हुए है। नेक्स्ट, बिल्स पेबल नीड नॉट टू बी पेड 2,000, तो यहाँ पे जो लाइबिलिटी है बिल्स पेबल 20,000, आपको जो 20,000 पे करना है उसमें से 2,000 पे करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट, सुरेश शुड पे ₹15,000 टू नरेश एंड रमेश एज गुडविल प्राइवेटली, तो नया बंदा अपने साथ जो दो पैसे लाएंगा, एक कैपिटल के लाएंगा और एक गुडविल के लाएंगा, तो ये बंदा कैपिटल के लिए 30,000 लेके आ रहा और गुडविल के लिए 15,000 ला रहा, बट ही इज पेइंग द अमाउंट ऑफ गुडविल 15,000 टू नरेश एंड रमेश प्राइवेटली। Give general entries, necessary ledger accounts and balance sheet of the new firm. So in this video we'll be discussing the necessary ledger accounts and balance sheet of the new firm. After completion of the chapter, I'll be explaining the general entries for all the problems which have been asked in the exercise. The first account that we prepare is revaluation account. What is the format for revaluation account? Date particulars, JF which stands for journal folio amount rupees, date particulars, JF which stands for journal folio amount rupees. And the name of the account is revaluation account. Towards extreme left we'll be writing DR debit, and towards extreme right we'll be writing CR credit. So is taraf debit likh diya, is taraf credit likh diya. Revaluation account ke rules kya hai? Decrease in value of asset, or increase in value of liability, it will be recorded on debit side of revaluation account, whereas increase in value of asset or decrease in value of liability will be recorded on credit side of revaluation account. ये revaluation account के rules है, अगर assets की value कम हो रही या liability की value बढ़ रही, आप उसको revaluation account के debit में लिखेंगे। अगर assets की value बढ़ रही या liability की value कम हो रही, आप उसको revaluation account के credit में लिखेंगे। So these are the rules for revaluation account which you need to remember. तो हम ये सिर्फ working notes के जैसा सिर्फ एक बार explanation purpose में यहाँ पे लिखा, आप इसको कहीं भी सॉल्यूशन में नहीं लिखेंगे। सो द फर्स्ट एडजस्टमेंट इज सुरेश शुड ब्रिंग 30,000 एज हिज कैपिटल, ये कैश अकाउंट में लिखेंगे हम।
असेट्स और लायबिलिटीज के ताल्लुक से एडजस्टमेंट्स क्या है? स्टॉक टू बी डेप्रिशिएटेड बाई 5%. डेप्रिसिएशन का मतलब वैल्यू कम करना है. सो द वैल्यू ऑफ स्टॉक इज 30,000. 10% ऑफ 30,000 विल बी 3,000, बट वी हैव टू प्रोवाइड डेप्रिसिएशन फॉर 5%, सो इट विल बी 1,500. सो डिक्रीज इन वैल्यू ऑफ असेट विल बी रिकॉर्डेड ऑन डेबिट साइड. तो कौन से असेट की वैल्यू कम हो रही? स्टॉक की वैल्यू कम हो रही. स्टॉक की वैल्यू क्या थी? 30,000. इस पे आपको कितना प्रोविजन देना, कितना डेप्रिसिएशन देना है? 5%. तो 30,000 इंटू 5/100 द वैल्यू इज 1,500. नेक्स्ट, आफ्टर स्टॉक वी हैव मशीनरी टू बी वैल्यूड एट 50,000, जबकि ऊपर मशीनरी की वैल्यू असेट्स में 45,000 दिया हुआ है. तो 45,000 की चीज़ को आपको 50,000 करना है. सो देर इज इंक्रीज इन दी वैल्यू ऑफ मशीनरी 5,000. सो इंक्रीज इन दी वैल्यू ऑफ असेट विल बी रिकॉर्डेड ऑन क्रेडिट साइड. तो इस तरफ लिखेंगे आप बाई मशीनरी अकाउंट. कितने पैसे बढ़ रहे? 45 की मशीन थी, अब इसको 50,000 करना है. सो देर इज एन इंक्रीज इन दी वैल्यू ऑफ असेट बाई रुपीज 5,000. सो 5,000 विल बी रिकॉर्डेड ऑन क्रेडिट साइड. नेक्स्ट, वी हैव एन एडजस्टमेंट प्रोवाइड फॉर बैड डेट्स एट 8% ऑन डेटार्स. यहाँ पे डेटार्स की जो वैल्यू है वो 21,000 है. तो पहले आप 21,000 का 8% कैलकुलेट करिए. द कैलकुलेशन विल बी 21,000 इंटू 8 डिवाइडेड बाई 100. सो 0000 गेट्स कैंसल्ड. 210 इंटू 8. सो 8 0s are 0, 8 1s are 8, 8 2s are 16. सो 8% ऑफ 21,000 इज 1,680. तो आपको जो टोटल प्रोविजन जो 8% निकालना है डेप्टार्स पे वो 1,680 है, जिसमें से ऑलरेडी आप लोग 1,000 rupees प्रोविजन क्वेश्चन में दिया हुआ है. तो ऑलरेडी आप लोग 1,000 rupees प्रोविजन सब्ट्रैक्ट करे हुए है. तो टोटल जो प्रोविजन देना था वो 1,680 देना था, जिसमें से 1,000 प्रोविजन ऑलरेडी दिया हुआ है. सो स्टिल वी हैव टू मेक ए प्रोविजन ऑफ रुपीज 680. तब यहाँ पे फिर डेप्टार्स में से और 680 माइनस करना है, जिसको आप यहाँ पे लिखेंगे टू प्रोविजन फॉर बैड डेट्स. इसको यहाँ पे शॉर्टकट में PBD लिखे, आप पूरा लिखेंगे प्रोविजन फॉर बैड डेट्स. कितना है फर्दर प्रोविजन? 680 देना है आपको. उसका कैलकुलेशन फिर से यहाँ पे बता दे रहा हूँ मैं. 21,000 इंटू 8 डिवाइडेड बाई 100, दिस वर्क्स आउट टू बी 1,680 माइनस 1,680 माइनस ऑलरेडी वी हैड सब्ट्रैक्टेड ए प्रोविजन ऑफ 1,000 rupees इन क्वेश्चन. तो अब आपको सिर्फ कितने पैसे निकालना है? 680 और सब्ट्रैक्ट, फर्दर सब्ट्रैक्ट करना है. सो हियर यू विल बी टेकिंग आउट ए प्रोविजन ऑफ ओनली 680. नेक्स्ट, आफ्टर प्रोविजन फॉर बैड डेट्स वी हैव एन एडजस्टमेंट दैट बिल्स पेएबल नीड नॉट टू बी पेड 2,000 rupees. यहाँ पे बिल्स पेबल आपको कितना पे करना है? 20,000 पे करना है. इस पर एडजस्टमेंट क्या बता रहा है आपको? 2,000 rupees नीड नॉट टू बी पेड, मतलब देर इज ए डिक्रीज इन दी वैल्यू ऑफ लाइबिलिटी. सो वट आर द रूल्स फॉर इवैल्यूएशन? डिक्रीज इन वैल्यू ऑफ असेट विल बी रिकॉर्डेड ऑन डेबिट साइड, वेर एज डिक्रीज इन वैल्यू ऑफ लाइबिलिटी विल बी रिकॉर्डेड ऑन क्रेडिट साइड. तो आपको जो बिल्स पेबल के 20,000 पे करना था, उसमें से 2,000 पे करने की जरूरत नहीं है. सो इट विल बी रिकॉर्डेड एज बाई बिल्स पेबल अकाउंट. तो आपको देर इज ए डिक्रीज इन योर लाइबिलिटी फॉर 2,000, सो 2,000 विल बी रिकॉर्डेड ऑन क्रेडिट साइड. नेक्स्ट, सुरेश शुड पे रुपीज 15,000 टू नरेश एंड रमेश एज गुडविल प्राइवेटली. ये हम गुडविल अकाउंट, कैश अकाउंट बनाए वक्त, गुडविल अकाउंट बनाए वक्त कंसिडर करेंगे. नाउ वी हैव कंप्लीटेड ऑल द एडजस्टमेंट्स विद रिगार्ड्स टू असेट्स एंड लाइबिलिटीज. सो नाउ विल बी बैलेंसिंग द रिवैल्यूएशन अकाउंट. हाउ डू वी बैलेंस रिवैल्यूएशन अकाउंट? विल बी डूइंग द टोटल ऑन बोथ द साइड्स ऑफ रिवैल्यूएशन अकाउंट. द टोटल ऑन डेबिट साइड ऑफ रिवैल्यूएशन अकाउंट इज 1,500 प्लस 680, 2,180. Whereas the total on credit side of revaluation account is 5,000 plus 2,000, 7,000. So 7,000 is the highest value. So we'll be writing the total as 7,000 on both the sides of revaluation account. 7,000 will be recorded on credit side of revaluation account. 7,000 will be recorded on debit side of revaluation account. So revaluation account ke dono taraf aap total mein 7,000 likhenge. Now we will be subtracting 2,180 from 7,000. So subtracting 2,000 from 7,000, the value will be 5,000. Then subtracting 180, first subtract 100 from 5,000, the value is 4,900.
देन अगेन सब्ट्रैक्ट 80, द वैल्यू विल बी 4820। तो जो 4820 आ रहा वो प्रॉफिट है, इट इज प्रॉफिट ट्रांसफर टू ओल्ड पार्टनर्स। हु आर ओल्ड पार्टनर्स? नरेश कैपिटल। प्रॉफिट्स कितना आ रहा? 4820 इंटू देयर प्रॉफिट शेयरिंग रेशियोज आर 2:1, सो 2+1 इट बिकम्स 3। सो वॉट एवर द अमाउंट इट्स टू बी डिवाइडेड, इट शुड बी डिवाइडेड एज 2/3 फॉर नरेश एंड 1/3 फॉर रमेश। तो नरेश का जो शेयर है वो 2/3 है, सो 2/3। नेक्स्ट और कौन है? रमेश। इट विल बी डिस्ट्रीब्यूटेड टू रमेश एज टू रमेश कैपिटल अकाउंट एंड द कैलकुलेशन विल बी 4820 इंटू 1/3। सो पहले आप डिवीजन कर लीजिए, फिर पर शेयर क्या आ रहा कैलकुलेट कर लेंगे। सो द कैलकुलेशन विल बी 4820/3। हियर इज द कैलकुलेशन। Three ones are 3, we have 1, so directly the calculation will be 3 16s are 48, then we'll be left out with 20. Still we have 20. So subtracting 48 from 48, the value will be 0, then we'll be carrying down 20 from here. Then again the calculation will be 3 6 are 18, so again we'll be left out with 2. As we don't have anything here to carry down, here we'll be writing it as point. Point again 2 6 are 3 6 are 18, so here we will be taking it as 0 as we have taken point there. So here the calculation will be again 18. So the calculation continues as 2 again will be taking a 0, again 2 6 are 18, so the value of each share is 1606.6. so the value of each share is 1606.6. So when you divide 4820 into 3 shares, the value is 1606.6. So first partner has 2 shares, so the calculation will be 1607 into 2. It can be taken as 1607 into 2 will be the calculation for first partner, whereas for second partner the calculation will be 1607 into 1. So his share is 1607. So the profits which are distributed to Ramesh, 4820 when divided into 3 shares, the share of Ramesh is 1607. So now subtracting 1607 from 4820 or multiplying 1607 with 2, so it will be 2 7s are 14, 2 into 0 it is 0, so it will be 1. As we have written 1 on above of 0, then 2 6 are 12, then 2 1s are 2, 3. So the value is 3 2 1 4. But when you add 3 2 1 4 and 1 6 0 7, the value will be 4 8 2 1. So in order to make it 4 8 2 0, here we are taking it as 3 2 0 3. So the profit of 4820 when divided among Naresh and Ramesh, the share of Naresh is 3213. Here while we did the calculation for 1607 into 2, the value is 3214, but in order to make it equal to
4820, we are taking it as 3213, and the share of Naresh is 1607. So now we have completed the revaluation account. So revaluation account आप complete कर दिए. After revaluation account, we prepare cash account or bank account as given in the question. क्वेश्चन में अगर कैश अकाउंट दिया हुआ है तो कैश का नाम दिया हुआ है तो कैश अकाउंट बनाएंगे, बैंक का नाम दिया हुआ है तो बैंक अकाउंट बनाएंगे. सो लेट अस चेक ऑन असेट साइड ऑफ द क्वेश्चन. हियर इट इज गिवन एज कैश एट बैंक 6000, मतलब वी विल बी प्रिपेयरिंग बैंक अकाउंट. तो यहाँ पे कैश एट बैंक इट इज एन असेट एंड ऑल असेट्स हैव डेबिट बैलेंस. सो आफ्टर रिवैल्यूएशन अकाउंट विल बी प्रिपेयरिंग बैंक अकाउंट एंड द फॉर्मेट फॉर बैंक अकाउंट इज सेम. डेट पर्टिकुलर्स जेएफ जर्नल फोलियो अमाउंट रुपीज, डेट पर्टिकुलर्स जेएफ जर्नल फोलियो अमाउंट रुपीज. And the name of the account is bank account. Towards extreme left will be writing DR debit. Towards extreme right will be writing CR credit. So as it is an asset, all assets have debit balance. It will be recorded as to balance brought down. So aaj ye logon ke paas kitna paisa hai? 6000 rupees at the time of admission of a partner. Old partners have rupees 6000 cash balance with them. Fir naya banda apne saath kya kya leke aayega? Capital leke aayega aur goodwill leke aayega. So to Naresh. तो सुरेश कैपिटल, तो नया बंदा कौन है? सुरेश. तो सुरेश कैपिटल अकाउंट, तो ये नया बंदा अपने साथ कैपिटल के लिए कितने पैसे ला रहा? सुरेश शुड ब्रिंग रुपीज 30,000 एज इज कैपिटल. तो यहाँ पे जो कैपिटल आ रहा बिजनेस में वो 30,000 आ रहा. फिर ये बंदा अपने साथ और क्या लेके आएगा? गुडविल लेके आएगा. बट यहाँ पे ये प्रॉब्लम में क्या बता रहा? सुरेश शुड पे रुपीज 15,000 टू नरेश एंड रमेश एज गुडविल प्राइवेटली. प्राइवेटली का मतलब क्या? जो गुडविल का पैसा नया पार्टनर पुराने पार्टनर्स को पे कर रहा, ये बात सिर्फ पुराने पार्टनर्स और नए पार्टनर के दरमियान में रहना. नो आउटसाइडर शुड कम टू नो अबाउट इट. तो किसी बाहर वाले बंदे को मालूम नहीं होना. सो दिस इज द रीजन एज गुडविल इज पेड प्राइवेटली वी आर नॉट गोइंग टू राइट गुडविल एनी वेयर इन दी अकाउंट. तो हर बार हम टू बैलेंस ब्रॉट डाउन के बाद नए पार्टनर का कैपिटल लिखते थे और इसके बाद ये बंदे का गुडविल लिखते थे. बट दिस टाइम एज द गुडविल इज बीइंग पेड privately by the new partner to the old partners, it will not be recorded in books of accounts. तब यहाँ पे cash का total क्या आएगा? 6,000 पहले से वो लोगों के पास थे, 30,000 ये बंदे का capital है. So the total on debit side of bank account will be 36,000. तो आज ये लोगों के पास कितना पैसा है? 36,000 है. The same will be recorded on opposite side as 36,000. This will be recorded on credit side as by balance carried down. By balance carried down. कितना amount है ये? 36,000. The same will be brought down on opposite side as to balance brought down. 36,000 will be brought down on opposite side and it will be recorded here as to balance brought down. Next. Generally, after preparing bank account, we used to prepare goodwill account. But as goodwill is paid privately, no goodwill account will be prepared as goodwill is not to be shown in books of accounts. So after goodwill account, we used to prepare general reserves account. And the format for general reserves account is date, particulars, JF general folio, amount rupees, date, particulars, JF general folio, amount rupees. And the name of the account is general reserves account. Towards extreme left will be writing DR debit. Towards extreme right will be writing CR credit. General reserves, it is a liability. All liabilities have credit balance. So general reserve liability में कितना दिया हुआ है? 21,000. So it will be shown on credit side as by balance brought down 21,000. तो इस तरफ लिखेंगे आप by balance brought down 21,000. तो ये जो 21,000 का reserves है, ये कौन maintain करे सो है? पुराने partners maintain करे सो है. Who are old partners? Naresh and Ramesh. So at the time of admission of a new partner, it should be closed by transferring it to old partners in their old profit sharing ratio. So who are old partners? Old partners are Naresh and Ramesh. So it will be distributed to Naresh capital account in ratio 2:1. So paisa jo baatna hai wo 21,000 baatna hai into 2/3. So 21,000 when divided into 3 shares, the value of each share is 7,000. So Naresh has 2 shares, so he'll be getting 14,000. Next it will be distributed to Ramesh capital, to Ramesh capital account, and the calculation will be 21,000 into 1/3. So 21,000 when divided into 3 shares, the value of each share will be 7,000. So when you balance general reserves account, the total will be same 21,000 on both the sides of the general reserves account. 21,000 will be recorded on debit side as well as 21,000 will be recorded on credit side.
After general reserves, we prepare partner's capital account. What are the names of the partners? Naresh, Ramesh and Suresh. So here is the partner's capital account. Here is the format for partner's capital account. Particulars, Naresh amount rupees, Ramesh amount rupees, Suresh amount rupees, particulars, Naresh amount rupees, Ramesh amount rupees, Suresh amount rupees, and the name of the account is partner's capital account. Towards extreme left will be writing DR debit, towards extreme right will be writing CR credit. How do we start partner's capital account? It is a liability and all liabilities have credit balance, so it will be shown as by balance brought down. So, ye capital ka jo amount hai, wo aapko question mein liabilities mein milinga. The capital of Naresh is 60,000 whereas Ramesh is 30,000. So, as capital is a liability and all liabilities have credit balance, it will be shown on credit side as by balance brought down. The capital of Naresh was 60,000 whereas the capital of Ramesh was 30,000. फिर अब इसके बाद नया बंदा जो बिजनेस में आया था वो बंदा अपने साथ कैपिटल के पैसे लेके आया था विच इज शोन हियर एज बाय बैंक अकाउंट. तब ये बंदा अपने साथ कितने पैसे लाया था कैपिटल के? 30,000 लाया था जो हम बैंक अकाउंट में लिखे टू सुरेश कैपिटल 30,000. तो बैंक अकाउंट में सुरेश कैपिटल का नाम लिखे तो सुरेश कैपिटल के अकाउंट में बैंक का नाम लिखेंगे. हियर इट इज रिकॉर्डेड ऑन डेबिट साइड, हियर इट विल बी रिकॉर्डेड ऑन क्रेडिट साइड. तो इस तरफ क्रेडिट में लिखेंगे आप बाय बैंक अकाउंट 30,000 विल बी रिकॉर्डेड इन सुरेश कैपिटल अकाउंट. फिर ये बंदा इसके बाद गुडविल भी लाया था बट ये जो गुडविल के जो 15,000 ला रहा है ये बंदा, इट इज बीइंग पेड प्राइवेटली सो इट विल नॉट बी रिकॉर्डेड इन बुक्स ऑफ अकाउंट्स. नेक्स्ट इसके बाद हम क्या करे थे? जनरल रिजर्व्स डिस्ट्रीब्यूट करे थे. सो विल बी राइटिंग जनरल रिजर्व्स अकाउंट. सो हियर इट विल बी रिकॉर्डेड एज बाय जनरल रिजर्व्स अकाउंट, बाय जनरल रिजर्व्स अकाउंट. तो जनरल रिजर्व्स जो बांटे आप, नरेश गॉट 14,000, रमेश गॉट 17,000, तो यहाँ 7,000. तो यहाँ पे लिखेंगे आप हिज शेयर ऑफ जनरल रिजर्व इज 14,000 वेयर एज हिज शेयर ऑफ जनरल रिजर्व इज 7,000. फिर इसके बाद हम रिवैल्यूएशन का प्रॉफिट भी बांटे थे तो नरेश का शेयर 3,213 आया और रमेश का शेयर 1,607 आया विच विल बी रिकॉर्डेड हियर एज बाई रिवैल्यूएशन अकाउंट, बाई रिवैल्यूएशन अकाउंट, by revaluation account his share is 3,213 and his share is 1,607. In our earlier problems we prepared profit and loss account also for some problem but profit and loss account will be prepared only if specified in the question. अगर liability में या assets में कहीं भी profit and loss दिया हुआ है तो ही आप profit and loss account बनाएंगे. ये problem में कहीं भी profit and loss account के बारे में जिक्र नहीं करा so we have not prepared profit and loss account. Now we'll be balancing partners capital account. Now we'll be doing the total on both the sides of partner's capital account. 60,000 plus 1,000, 61,000, 61,000 plus 4,000, 60,000 plus 10,000, 70,000, 70,000 plus 4,000, 74,000, 74,000 plus 3,000, 77,000 plus 213. So here the value is 77,213. तो ये बंदे का जो टोटल आ रहा वो 77,213 आ रहा. इस तरफ का टोटल देखिए 30 प्लस 7 37,000 प्लस 1 38,607. सो हियर द टोटल इज 37,607 एंड हियर द टोटल इज 30,000. तो इस तरफ जो टोटल आ रहा वो 30,000 है एंड द टोटल ऑन डेबिट साइड ऑफ नरेश इज जीरो सो इट विल बी रिटर्न हियर एज टोटल विल बी रिटर्न ऑन बोथ द साइड्स एज 77,213 हियर इट विल बी रिटर्न एज 38,607 Here it will be recorded as 30,000. The total on debit side of all the partners' capital account is 0. So in order to make it equal to 77,213, 38,607 and 30,000, we will be writing it as two balance carried on will be recorded on debit side.
So here it will be recorded as to balance carried down, because here the total is 0. In order to make it equal to 77,213, we'll be writing it as to balance carried down. For Ramesh, we'll be writing it as to balance carried down 38,607, and for Suresh, we'll be writing it as 30,000. The same values will be brought down on opposite side as by balance brought down. So इस तरफ लिखेंगे आप by balance brought down. ये बंदे का कैपिटल कितना है? 77,213. ये बंदे का कैपिटल कितना है? 38,607. ये बंदे का जो कैपिटल है वो 30,000 है. सो हियर इट विल बी रिकॉर्डेड एज 30,000. तो अब आफ्टर प्रिपेयरिंग पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, वी प्रिपेयर न्यू बैलेंस शीट, एंड द हेडिंग फॉर न्यू बैलेंस शीट विल बी बैलेंस शीट ऑफ रमेश, नरेश एंड सुरेश एज ऑन 1st April 2019, एंड द फॉर्मेट इज लाइबिलिटीज अमाउंट रुपीज, असेट्स अमाउंट रुपीज. सो ऑन लाइबिलिटी साइड फर्स्ट विल बी रेडिंग द कैपिटल बैलेंसेस ऑफ ऑल द पार्टनर्स, ओल्ड पार्टनर्स एज वेल एज न्यू पार्टनर्स. सो कैपिटल्स, पहला पार्टनर कौन है? फर्स्ट पार्टनर इज नरेश. नेक्स्ट वी हैव रमेश. नेक्स्ट वी हैव सुरेश. तो यहाँ पे नरेश का जो कैपिटल है वो कितना है, ये कैरी डाउन वैल्यूज लिखना है आपको. 77,213, 38,607, 30,000. सो इट विल बी रिकॉर्डेड हियर एज 77,213, 77,213. नेक्स्ट रमेश हैज 38,607, 38,607, वेर एज सुरेश हैज 30,000 कैपिटल विथ हिम. After writing the capital values, we'll be considering old balance sheet and we'll be writing the names which are given in the old balance sheet. So capitals के बाद अपने को यहाँ पे general reserves 21,000 है. This has been closed by transferring to old partners in their old profit sharing ratio. Then we have creditors 15,000. इस पर कुछ adjustment नहीं था, तो ये जैसा है वैसा नई balance sheet में बताएंगे. Bills payable 20,000 है, इस पर भी कुछ adjustment नहीं था, तो जैसा है वैसा बताएंगे. So in new balance sheet we'll be writing it as creditors 15,000, क्योंकि इस पर कुछ adjustment नहीं था, तो ये जैसा है वैसा बताएंगे आप. क्रेडिटार्स 15,000. नेक्स्ट वी हैव बिल्स पेएबल 20,000. इस पर भी कुछ एडजस्टमेंट नहीं था, तो जैसा है वैसा बताएंगे आप. बिल्स पेएबल 20,000. नाउ वी हैव कंप्लीटेड ऑल द आइटम्स विच आर गिवन ऑन लाइबिलिटी साइड ऑफ द क्वेश्चन. नाउ विल बी कंपेयरिंग ऑल द आइटम्स विच आर गिवन ऑन असेट साइड ऑफ द क्वेश्चन. हियर इट इज गिवन एज कैश एट बैंक 6,000. तो नया बंदा बिजनेस में आने से पहले पुराने पार्टनर्स के पास 6,000 अवेलेबल कैश था, बट नया बंदा बिजनेस में आते वक्त अपने साथ 30,000 कैपिटल के लेके आ रहा. तो आज ये लोगों के पास कितना पैसा है? दे हैव 36,000. सो इन न्यू बैलेंस शीट कैश एट बैंक विल बी शोन एज 36,000. तो यहाँ पे बताएंगे आप कैश एट बैंक कितना है आज ये लोगों के पास? 36,000 है. नेक्स्ट, आफ्टर कैश एट बैंक वी हैव बिल्स रिसीवेबल 10,000. इस पर कुछ एडजस्टमेंट नहीं था, तो ये नई बैलेंस शीट में जैसा है वैसा बताएंगे आप. बिल्स रिसीवेबल 10,000. Bills receivable, here it will be shown as 10,000. Next, after bills receivable, we have debtors 21,000. Already जिसमें से 1,000 का provision minus करे थे आप. So debtors will be shown as 21,000. Debtors 21,000. तो total जो provision निकालना था आपको adjustment में 8% दिया था, देखिए. So here the adjustment was given as create a provision for bad debts at 8% on debtors. So जिसकी value हम 21,000 पे calculate करें तो 1,680 आया था. तो पुराना जो provision था वो सिर्फ 1,000 rupees था. So now you have to calculate new provision. मतलब ये जो provision आ रहा 8% का वो amount लिखेंगे आप. Minus provision. Total कितना निकालना था आपको? 1,680. So subtracting 1,000 from 21,000, the value will be 20,000. Subtracting 600, the value will be 19,400. Subtracting 80 from it, the value will be 19,320. Next, after debtors, we have stock 30,000, जिस पे adjustment था stock to be depreciated by 5%. तो 1,500 रुपए कम करे थे आप. तो नई balance sheet में उसको कैसा बताएंगे? Stock की जो value है वो 30,000 है. स्टॉक 30,000 माइनस डेप्रिसिएशन 1,500. सो सब्ट्रैक्टिंग 1,000 फ्रॉम 30,000 इट विल बी 29,000. सब्ट्रैक्टिंग 500 फ्रॉम 29,000 इट विल बी
28,500. तो ये जो डिप्रिसिएशन दे रहे हैं आप वो 5% दे रहे थे, ब्रैकेट में लिख लीजिए 5%. नेक्स्ट, आफ्टर स्टॉक वी हैव इन्वेस्टमेंट्स 35,000. इस पर कुछ एडजस्टमेंट नहीं था तो ये जैसा है वैसा बताएंगे, नहीं बैलेंस शीट में इन्वेस्टमेंट्स 35,000, सो इन्वेस्टमेंट्स विल बी शोन एज इट इज. इन्वेस्टमेंट्स विल बी शोन एज 35,000. इन्वेस्टमेंट्स विल बी शोन एज 35,000. नेक्स्ट, आफ्टर इन्वेस्टमेंट्स वी हैव मशीनरी 45,000 विच इज टू बी रिवैल्यूएटेड 50,000. तो मशीनरी पे जो है ना 5,000 बढ़ रहे थे, तो आप उसको नई बैलेंस शीट में कैसा बताएंगे? द वैल्यू ऑफ मशीनरी इट वॉज 45,000. तो मशीनरी की जो वैल्यू थी वो 45,000 थी, तब इस पर आपको 5,000 बढ़ाना है, सो इट विल बी शोन एज एड अप्रिसिएशन 5,000. सो 45 प्लस 5 इट बिकम्स 50,000. तो यहां पे बताएंगे आप 50,000. नाउ वी हैव कंप्लीटेड ऑल द आइटम्स गिवन ऑन लायबिलिटी साइड एज वेल एज ऑन असेट साइड ऑफ द क्वेश्चन. तब सिर्फ बैलेंस शीट का टोटल करना बाकी है, तो लेट अस डू द टोटल फॉर बैलेंस शीट. हियर इज द टोटल 173,000 + 70,000 + 10,000 + 20,000 + 65,000 + 65,000 + 8 + 173,000 + 7 + 70,000 + 30,000 + 10,000 + 40,000 + 20,000 + 65,000 + 73,000 + 30,000 + 10,000 + 20,000 + 10,000 + 65,000 + 70,000 + 30,000 + 10,000 + 20,000 + 65,000 + 70,000 + 30,000 + 10,000 + 20,000 + 10,000 + 40,000 + 20,000 + 10,000 + 65,000 + 73,000 + 80,213. Here we also have an adjustment on bills payable that bills payable rupees 2000 need not to be paid. एक adjustment था, देखिए bills payable need not to be paid 2000 rupees. तब ये जो bills payable 2000 rupees है ये हम यहाँ पे subtract नहीं करें liability side में. तो यहाँ पे जो bills payable 20,000 लिखे, इसका जो calculation आएगा वो अंदर करेंगे आप. bills payable आपको total 20,000 pay करना था, इसमें से आपको less need not to be paid. तो कितना पैसा पे करने की ज़रूरत नहीं थी आपको? 2000 रुपीस पे करने की ज़रूरत नहीं थी, लेस. सो बिल्स पेएबल नीड नॉट टू बी पेड. सो सब्ट्रैक्टिंग 2000 फ्रॉम इट, 20,000 माइनस 2000 इट बिकम्स 18,000. सो 20 माइनस 2 इट विल बी 18,000. सो हियर विल बी राइटिंग इट एज 18,000. अब इसका टोटल करेंगे हम. 70 + 30 = 1,00,000 + 30,000 + 10,000 + 1,30,000 + 10,000 + 50,000 + 8,000 + 50,000 + 1,63,000 + 1,71,000 + 1,78,000 + 1,78,000 + 1,78,620 So here the total is 1,78,820. Now let us do the total on asset side. 30 + 10 = 40, 40 + 10 = 50, 50 + 20 = 70, 70 + 30 = 1,00,000, 1,00,000 + 50 = 1,50,000 + 70 = 1,60,000 + 1,63,000 + 63 = 1,62,000 + 1,72,000 + 1,78,000 + 1,78,500 + 1,78,520. So here also the total is 1,78,820. So the total on both the sides of the balance sheet, that is liability side and on asset side, is 1,78,820. Now, as we have not recorded goodwill in books of accounts because the goodwill is paid by new partner to old partners privately, we'll be writing a note for it that as goodwill is paid privately, it is not recorded in books of accounts. So, uske liye ek note likhenge aap. Kya likhenge note? As
goodwill is paid privately by new partner to old partners, comma, it is not recorded in books of accounts. क्योंकि goodwill जो है नया partner पुराने partners को privately pay कर रहा, privately का मतलब किसी को भी मालूम नहीं होना. If you record this in books of accounts, it will be known to the persons who access the books of accounts. जो जो books of accounts access करेंगे सबको मालूम हो जाएगा. But नया partner क्या बोल के दे रहा goodwill के पैसे, as he is paying privately, this fact should be known only to the old partners as well as new partners. सिवाय नए partner और पुराने partners के अलावा ये बात किसी को भी मालूम नहीं होना. So we will be writing a note for it. As goodwill is paid privately by new partner to old partners, it is not recorded in books of accounts. इसीलिए हम ना cash account में goodwill बता रहे, ना goodwill का account बना रहे. Hope you have understood the topic and hope you have liked my video. If you like my video, do subscribe to my channel AIIMS Tutorial for Accounts. And if you are a new subscriber to my channel, don't forget to press the bell icon for further notifications. Do like my video, post your valuable comments and do share it with your friends, relatives and all. Even share can help someone to learn something. See you all in next video. Jazakallahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.